हेलो फ्रेंड्स। ओह वाह, ये क्या है? ये तो बेबी एलिफेंट है। ओह वाह फ्रेंड्स, बर्ड्स। वाह दोस्तों, ब्लू बर्ड। हे बेबीज, तुम लोग क्या कर रहे हो? ए दोस्तों, ये तो ट्रक है। ओह, ये क्या लेके जा रहा है? ये तो घास लेके जा रहा है दोस्तों। ओह नो, ओह नो, ये गाड़ियाँ तो फंस गई हैं। ओह, इन कार्स को तो निकालना पड़ेगा दोस्तों। इसके लिए भी हमें जेसीबी को बुलाना पड़ेगा। हाँ दोस्तों, ये तो जेसीबी है। चलिए जेसीबी से इन कार्स को निकालते हैं। हाँ दोस्तों, वाह, कार निकल आई। और दोस्तों, चलिए बाकी कार्स को भी निकालते हैं। और दोस्तों, सारी कार्स निकल आई। ओह दोस्तों, कार्स सारी सेफ हो गई। थैंक यू जेसीबी। ये फ्रेंड्स, रेल का ट्रैक। दोस्तों, रेल कहाँ है? ओह दोस्तों, ये ट्रेन तो यहाँ है। दोस्तों, ये जंगली जानवरों ने ट्रेन को रोक लिया है। ओह नो दोस्तों, इस ट्रेन को सेव करना पड़ेगा। ये ट्रेन तो बहुत अच्छी है दोस्तों। और ये जानवरों ने ट्रेन को रोक लिया है। ओह फ्रेंड्स, इनको सेव करना पड़ेगा। ये दोस्तों, इनको भगाते हैं। हे तुम लोग जाओ। चलिए दोस्तों, हमने इनको इधर कर दिया। ट्रेन का रास्ता क्लियर कर दिया। चलो ट्रेन। वाह दोस्तों, ये ट्रेन तो चल दी। बाय बाय ट्रेन। ए दोस्तों, ओह नो, ओह नो, बेबी को लाइन ने पकड़ लिया है। ओह दोस्तों, बेबी को बचाना पड़ेगा। चलिए बैटमैन को बुलाते हैं। ओह बैटमैन, बैटमैन आपको बेबी को सेव करना है। ओह दोस्तों, बैटमैन ने बेबी को सेव कर लिया। थैंक यू बेबी, थैंक यू बैटमैन। चलिए दोस्तों, बेबी को उसकी मम्मी के पास छोड़ देते हैं। हाँ दोस्तों, बेबी खुश हो गया। वाह फ्रेंड्स, सीएनजी ऑटो रिक्शा। चलिए इसको चला के देखते हैं। वाह दोस्तों, ये तो बहुत अच्छा चल रहा है। आओ दोस्तों, डोरेमोन। आओ डोरेमोन। आओ दोस्तों, एरोप्लेन। ओह दोस्तों, ट्रैक्टर। ये तो बहुत अच्छा ट्रैक्टर है दोस्तों। ओह स्कूटर। दोस्तों, ये स्कूटर ग्रीन कलर की स्कूटर दोस्तों। ओह जीप। दोस्तों, ये तो जीप है। हे जीप, तुम कहाँ जा रहे हो?